दोस्तों आखिर क्यों बड़ी मोटर्स को डायरेक्ट स्टार्ट नहीं करते हैं और उनमें स्टार डेल्टा स्टार्टर का यूज करके उनको स्टार्ट करते हैं? चलिए जानते हैं। जब भी कोई 3 फेज इंडक्शन मोटर स्टार्ट होती है तो उसका स्टार्टिंग करंट 6 to 7 टाइम्स ज्यादा होता है। इसीलिए अगर मोटर को डायरेक्ट स्टार्ट किया तो धमाका हो सकता है, यानी मोटर ओवरलोड होकर जल भी सकती है। अब यहाँ स्टार डेल्टा स्टार्टर आ जाता है, जिसमें मोटर पहले स्टार में चलती है, जिसका वोल्टेज काफी कम होता है, और जब मोटर फुल स्पीड पे पहुंच जाती है तो डेल्टा में शिफ्ट हो जाती है। इसीलिए दोस्तों स्टार डेल्टा स्टार्टर मोटर्स के लिए जरूरी होता है।